आज का हमारा टॉपिक है, टॉपिक का नाम कौन सा है, मोबाइल एयर कंडीशनिंग। अब बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन पर। अब पहला क्वेश्चन हमारा कौन सा है, पहला क्वेश्चन है व्हाट इज़ द मिनिमम क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द डक्ट्स यूज्ड विथ बस एसी। करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा करेक्ट ऑप्शन है 600 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, हाउ मेनी वाटर ड्रेन लाइन्स आर प्रोवाइडेड फॉर ईच एवापोरेटर इन अ बस एसी। करेक्ट ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ पार्ट मार्क एज एक्स इन वैक्यूम पंप। करेक्ट ऑप्शन स्लाइडिंग पेन। ये जो एक्स पार्ट दिख रहा है उसका नाम क्या है, स्लाइडिंग पेन उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द इक्विवेलेंट ऑफ 760 mm ऑफ एज in टॉर। करेक्ट ऑप्शन 760 टॉर। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द कंफर्टेबल रेंज ऑफ रिलेटिव ह्यूमिडिटी RH फॉर ह्यूमन बींग्स। करेक्ट ऑप्शन 50%, 50 प्लस माइनस 5%। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच टाइप ऑफ फिल्टर ड्रायर इज यूज्ड विथ HFC 134A कार AC। करेक्ट ऑप्शन H7। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ कंपोनेंट मार्क एज X इन रिसाइकलिंग मशीन। करेक्ट ऑप्शन ऑयल रिटर्न वॉल्व। इसको X को क्या बोला जाता है, ऑयल रिटर्न वॉल्व इसको बोला जाता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is the human body temperature in degree Celsius? Correct option 37 degree Celsius. Next question, which process of vapor compression system is represented along CD in pH chart? Correct option expansion. ये इसका क्लियर वाला डायग्राम है, बिल्कुल भी आपको चीज़ों को क्लियर करके समझ लेना है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, what is the temperature of air at supply grill in car AC system at an ambient 35 degree Celsius. Correct option 12.4 degree Celsius. Next question, what is the lobe side pressure range in HFC 134A car AC at an ambient range of 32 degree Celsius to 35 degree Celsius. Correct option 1 kilogram per centimeter square to 3 kilogram per centimeter square. Next question, what is the name of curved mark as X in pressure enthalpy part of a refrigerant. Correct option saturated liquid। तो ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम, ये हमारा है क्लियर वाला डायग्राम, बिल्कुल भी आपको चीज़ों को समझ लेना है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, व्हाट इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ HFC 134 एयर रेफ्रिजरेंट एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर। करेक्ट ऑप्शन -26.1 degree Celsius. Next question, what is the name of device used for gas charging in car AC system? Correct option इसका कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन है हमारा HFC 134 सर्विस पोर्ट कपलिंग इसको बोला जाता है। ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is the name of component? Correct option स्क्रेडर वॉल्व इसको बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, स्क्रेडर वॉल्व इसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ पार्ट मार्क एज X इन रिसीवर ड्रायर यूज्ड इन ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनर। करेक्ट ऑप्शन, इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, डेसीसेंट इसका नाम है। इसका क्या नाम है, डेसीसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसका डायग्राम थोड़ा, ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which lubricant oil is used with R134A car AC system? Correct option polyalkylene glycol. Next question, where the sensor bulb of thermostatic expansion valve is clamped. Correct option suction line. Next question, which type of short cycling is avoided by design of blower using in car AC. Correct option air. Next question, which operating condition opens the HPC control switch in car AC. Correct option if condenser pressure exceeds SAP limit. Next question, what is the differential of low pressure cutout control switch. Correct option 0.2 kg per centimeter square. Next question, what is the absolute pressure of gas cylinder if the gauge reads 15.3 psi. Correct option 13 psia इसका करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, which size service port is used in automobile air conditioners for HFC 134 air refrigerant. Correct option 1/2 16 mm इसका करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, what is tested by multimeter on thermostatic switch?
व्हाट इज टेस्टेड बाय द मल्टीमीटर ऑन थर्मोस्टेटिक स्विच। करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा है, कट इन एंड कट आउट फंक्शन ऑफ थर्मोस्टेट। ये इसका क्लियर वाला डायग्राम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विच ऑपरेशन इज कैरिड आउट ऑन पुली। करेक्ट ऑप्शन पुलिंग। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, पुलिंग। अब देख लेते हैं ये पुलिंग, तो ये हमारा कौन सा है, तो ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is being tested between the compressor drive pulley and the function plate in a car air conditioner। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है हमारा, क्लच क्लियरेंस यूजिंग अ फिलर गेज। इसका करेक्ट वाला ऑप्शन है, ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is tested by 12 volt DC बैटरी ऑन कंप्रेसर यूज्ड इन ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनर। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, वर्किंग ऑफ मैग्नेटिक क्लच। ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है। बिल्कुल भी चीज़ों को समझ लेना है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। वाई द सर्विस पोर्ट फिटिंग साइज डिफर्स इन HFC 134A फ्रॉम CFC 12 कार AC सिस्टम। करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा है, अवॉइड्स क्रॉस कंटेमिनेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट। इसका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज एडवांटेज ऑफ रिसाइकलिंग R134A रेफ्रिजरेंट। करेक्ट ऑप्शन, रिड्यूस ग्लोबल वार्मिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, which controls the speed of blower fan motor to vary air cooling or heating in car AC। करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा है, सेलेक्टिंग स्विच एंड रजिस्टर्स। इसका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है हमारा, वाई द miscibility of refrigerant and oil is preferred in car AC। करेक्ट ऑप्शन, circulate oil back to compressor। next question, what are controls connected in series with the magnetic clutch of compressor in car AC। correct option, thermostat, LPC, HPC। next question, what is the function of magnetic clutch in an automobile air conditioner। correct option, start and stop the compressor electromagnetically। next question, what are the three pressure actuated electrical control switches connected in series in an automobile air conditioner। correct option इसका कौन सा है, thermostat, low pressure control and high pressure control। next question, what is the reason for water dripping inside the AC bus। correct option कौन सा है, poor insulation at the bottom of drain pan। next question, what is the effect of sludge in car AC। correct option, chokes the orifice of TEV। next question, what is the reason for intermittent cooling cycle in car AC। correct option, moisture in the system। next question, what is the reason for having 2.5 kg per centimeter square on low and high side of car AC system। correct option, defective compressor valve। next question, why both the gauges read abnormal high pressure while testing the car AC performance। correct option, excessive refrigerant charge। ये इसका क्लियर वाला डायग्राम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, व्हाट इज द कॉज ऑफ बबल्स इन लिक्विड लाइन एट साइड ग्लास इन कार AC सिस्टम। करेक्ट ऑप्शन इसका कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन है शॉर्टेज ऑफ रेफ्रिजरेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है,